It is earthy, smoky, जैसा ब्लैक वाले का टेस्ट होना चाहिए ना, थोड़ा सीमेंट टाइप का थोड़ा सा होता है, बिल्कुल वैसा लग रहा है। बट ये सॉफ्ट क्यों है मुझे नहीं समझ आ रहा है, बट स्टिल जो भी है बहुत अच्छा लग रहा है। एंड मुझे ऐसे ही पसंद है, सॉफ्ट क्रंची हो, हार्ड क्रंची नहीं हो। हार्ड क्रंची मैं क्रंच नहीं कर पाती हूँ, तोड़ नहीं पाती हूँ। जस्ट लाइक दिस, देखो इसको बोलते हैं हार्ड क्रंची। देखना अब वही ये देखना, अधिकारी